this interview is not about your knowledge. It's mostly about personality, how you handle. So hi everyone and welcome to another episode of RBI Grade B Topper Series. Today with me is Mr. Nagjyoti. He has cleared this examination, RBI Grade B 2022, and has secured AIR 160 in this examination. So I welcome you, Nagjyoti, to the channel and many congratulations for this success. Thank you very much, sir. So hello everyone. First of all, I'd like to thank you, sir, for inviting me to this discussion here. It's an honor here to be here. So it's our honor, it's our pleasure to have this conversation with you. So Nagjyoti, first of all, let's start from the introduction part. Thoda sa apne baare mein batao ki kya aapka education background raha hai. किस तरीके से आपको आरबीआई के बारे में पता चला, कौन सा टर्म था वगैरह वगैरह, बेसिक. जी सर जी. बेसिकली आई एम फ्रॉम गुवाहाटी. आई डिड माय स्कूलिंग देयर इन गुवाहाटी सर. देन आई डिड माय इंजीनियरिंग फ्रॉम एनआईटी सिलचर, ट्रांसवर्स इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन. आफ्टर दैट आई क्लियर्ड द कैट एग्जाम एंड आई वेंट टू आईएम कलकत्ता फॉर माय पीजीडीएम कोर्स. आफ्टर कैंपस देयर आई गॉट अ जॉब इन वेदांता. सो आई वाज वर्किंग इन वेदांता. During that time, I got to know about RBI Grade B exam and the organization, whatever it is. After that, around 4 years of working in Vedanta itself, I gave my attempt in RBI Grade B. So around 2021, gave my attempt there. So in that attempt, I cleared my phase one actually. Okay. Then I went into the mains, and during the mains, I couldn't clear the mains last time. So after that, this year, around in January, I took a decision to quit my job and pursue this exam actually. So this time I gave my full dedication and full preparation for this exam, and ultimately I cleared it this time. All right, that's very interesting to hear that you have quit your job. Yes, for preparing for this examination. So iske baare mein main thoda sa jaanna chahunga Nagjyoti ki, how did you manage to take this huge risk of leaving your job? मतलब कैसे आपके दिमाग में आया कि मतलब इतना बड़ा रिस्क क्या मुझे लेना चाहिए फॉर प्रिपेयरिंग फॉर दिस एग्जामिनेशन? वेदर यू हैड सम प्लान बी और यू आर जस्ट कि ओके अब मेरे को तो आरबीआई जाना है तो आपने छोड़ दिया, जो क्या कुछ ऐसा था या फिर कुछ कैलकुलेटेड था, तो प्लीज इसके बारे में थोड़ा सा. जब से मैंने आरबीआई का एग्जाम के बारे में पता है, सिलेबस देखा है, और लास्ट टाइम जब एक्चुअली व्हेन आई वेंट टू फेस 2 पार्ट, देन आई रियलाइज्ड that this exam can be cracked like in 3 to 4 months. Hmm. If dedicated preparation. Hmm. If you are a fresher, maybe sometime zyada lagega thoda, but if you prepare dedicatedly, 3 to 4 months is enough, I guess. So this time I took that risk, and it was a calculated risk. I looked into my opportunities, what if I fail in this exam? Hmm. Other opportunities also were there. So I could, since I had 4 years of work ex, and had some my background was their educational background, I took the decision that if I'm not able to crack RBI Grade B, I'll be able to get another job later on me after a gap of around 6-7 months. So that was a calculated decision, and I felt RBI Grade B could be cracked in 3 to 4 months. That's why I took the decision of resigning in around January. Because I had the idea that notification would come around April, May. So that's what the decision was taken. Like, there was a plan B for me. It was not a abrupt decision that I should go into grade B or not. So as you said, that it was a calculated risk and it was a calculated decision to leave the job. Yes. So do you think that it is necessary to quit the job for preparing this examination? I mean, there are so many people, there are so many aspirants who are working professionals. Yes. And they are preparing for this examination. So what do you think? Is it necessary to leave the job? Or one can prepare while doing their job. What do you think about it? Based on my experience last year when I qualified the phase 1 and I started from phase 2, then I realized looking at the syllabus, this syllabus is not that loaded enough. Like, you can easily study for around 3-4 months, as I said, dedicatedly, and clear the exam. If you have work, like if you are working somewhere, but you have a workload there, so maybe you have to prepare for 6 to 7 months dedicatedly. Give your weekends for this preparation, and it can be done. So it's not necessary for everyone to quit their job. My work designation and job was
pretty hectic as far as I felt. And I thought I won't be able to clear it during my job, because I was working for 6 days there. My job was requiring 6 days. And it was requiring like most of the day's time, like more than 10 hours was being used up in my job only. So I was getting like finding it hard to give time for preparation. So that's why I took that decision of quitting the job. So it's not necessary for everyone to quit their job. Based on their situation, based on their background, they have to take that decision. Actually, ये question मैंने आपसे इसलिए पूछा भी कि ऐसा ना हो कि आपका interview देख के कुछ लोग अपनी नौकरी छोड़ के बैठ जाएं। Alright, so अगर मैं आपके first attempt की बात करूँ, जैसे आपने as you said that this was your second attempt and you went to mains in your first attempt. Yes. So what were the learnings from that attempt? I mean, of course. When you did not clear that phase 2 in your first attempt, तो आपने कुछ सीखा होगा वहाँ से, उसको फिर आपने apply किया होगा in this attempt. So what were those learnings? I mean, और कितना important था आपके लिए उन learnings को implement करना in this attempt? First time जब मैंने दिया था, तो उस time I think 20-25 days ही था. I was not able to complete the syllabus mainly, mostly. But what I felt जो मुझे पता चल गया लास्ट टाइम कि कितना वास्ट या कितना डेप्थ है सिलेबस का, सो उसी टाइम मुझे लगा जो मैंने बोला 3-4 महीने आप डेडिकेटली पढ़ेंगे यू कैन क्लियर इट. तो वो तो एक चीज पता चला, और एक चीज था कि जो आपका सिलेबस है, सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट है. मतलब आप सिलेबस देख के ऐसा नहीं कि पूरा गूगल सर्च करके मतलब जो भी मिल गया पढ़ लिया. सिलेबस से और पास्ट ईयर पेपर्स या वो सब देखने से आपको पता चलेगा किस पैटर्न का आता है, एंड यू हैव टू be combined मतलब align with the syllabus. तो आप randomly कुछ नहीं पढ़ सकते. वो I think last year मुझे idea आया after being phase 2. ठीक है, I think ये काफी अच्छी चीज है कि अगर आपने दो चीजें ही सीखी तो उनको implement किया, that is something which is important. We have to implement the ideas, right? So now let's come to the strategy part. कि what was the strategy of yours in phase 1 phase 2 interview? So let's start from phase 1. So phase 1, we can see that it is getting difficult year by year. So what was your strategy for phase 1? Preparation part mein first to GA pe focus rakha, kyunki 80 marks aapka GA hai, 40% hai. Aur GA aapka you have to start over starting se, aisa kuch nahi aapka background. Kyunki latest 6 months 7 months ka padhna hota hai. To GA ka maine dekha tha, maine spotlight hi follow kiya tha mostly uske liye. और एंड में रिवीजन के लिए आई लुक इनटू मोर वीडियोस, यूट्यूब में वीडियोस निकलते हैं रिवीजन वीडियोस. और क्वांट रीजनिंग इंग्लिश क्योंकि मेरा थोड़ा बैकग्राउंड था, तो उस पे इतना मैंने फोकस नहीं किया था प्रैक्टिस के लिए. बट आफ्टर 4 इयर्स ऑफ वर्किंग जब मैं स्टार्ट किया उसको करने के लिए, तब मुझे पता चला कि कॉन्सेप्ट निकल गए दिमाग से थोड़े, तो फिर रिवाइज करना पड़ा. यूट्यूब में बहुत वीडियोस देखा था, कॉन्सेप्ट याद आ गया. फिर मैंने मॉक्स ही दिया है, टाइम मॉक्स दिया है, उसके थ्रू ही क्वांट रीजनिंग इंग्लिश का प्रैक्टिस हुआ है मोस्टली. और मॉक्स देने के बाद ये पता चला कि मुझे ऐसा बीच में टारगेट हो गया कि 30 आउट ऑफ 30 क्वेश्चंस में एटलीस्ट 20-25 तो कर लूं वन में. पर मुझे पता चल गया कि इट्स नॉट पॉसिबल. सो आपको वही पूरा 30 क्वेश्चंस देखने हैं, उसमें से इजी निकाल निकाल के 10-15 तक ही टारगेट करना चाहिए. क्योंकि जो ऐसे आपने बोला डिफिकल्टी बढ़ता गया, पर ऐसा नहीं कि 30 के 30 क्वेश्चन ही डिफिकल्ट है, आपके 15-20 हो सकते हैं, बाकी 10 तो आप कर ही सकते हैं. इस बार भी कट ऑफ सिंगल डिजिट में ही है, 5-6 मार्क्स, सो यू हैव टू 10-12 तक ही करना है. यस, आई थिंक ओवरस्टार्ट करने की जरूरत नहीं है. व्हाटएवर इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द एग्जामिनेशन उतना ही कर लो, दैट्स इट, उतना ही काफी होना चाहिए. जस्ट आपके कट ऑफ से ऊपर हो मार्क्स, 10 नंबर या 5 नंबर, व्हाटएवर, दैट शुड बी द नंबर. ओके, सो दैट वाज अबाउट फेज 1. फेज 2 के बारे में बताओ थोड़ा सा, क्या था आपका स्ट्रेटजी? फेज 2 जैसे मैंने बोला सिलेबस के साथ स्ट्रिक्ट अलाइन रहना है. जो सिलेबस है आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखिए, सिलेबस से ही आया है. लास्ट ईयर भी ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, इस बार भी आया है. क्वेश्चन का टाइप थोड़ा अलग था, बट रिलेटेड टू दैट ओनली. तो आपको सिलेबस के साथ टॉपिक वाइज अलाइन रहना है. और मैंने क्या किया था, शॉर्ट नोट्स बनाए थे ताकि रिविजन में हेल्प हो. जैसे ESI का हर टॉपिक का एक वन पेजर सॉर्ट ऑफ बनाया था, FM का भी हर पेजर का एक एक वन पेजर बनाया था हर टॉपिक का. बेसिक फॉर्मेट रहता है जो आप डिस्क्रिप्टिव में चाहिए आपको. आपको तो एक इंट्रो चाहिए, आप इंट्रो में उसका डेफिनेशन लिख सकते हैं जो टॉपिक है. और यू कैन स्टार्ट ऑफ विद सम कोट, रिलेटेड कोट. जैसे मतलब मैंने UPSC स्टूडेंट्स के साथ बहुत बात किया था, तो उन लोगों ने वैसे बोला कोट से स्टार्ट करो या डेफिनेशन स्टार्ट करो, वो आपका इंट्रो हो गया. फिर बॉडी में आपको थोड़ा बैकग्राउंड देना चाहिए,
बहुत सारे टॉपिक्स में कमिटीज रहते हैं कि मतलब आरबीआई ने क्या क्या डिसीजन लिया है, क्या कमिटीज बैठा है, हिस्ट्री थोड़ा कमिटीज देख सकते हैं, फिर उसको थोड़ा प्रोज एंड कॉन्स देखना पड़ेगा, फिर इसमें कंक्लूजन देना पड़ेगा जो आपका पॉजिटिव भी नहीं होना चाहिए, न्यूट्रल स्टैंड से दे के कंक्लूजन देना पड़ता है। तो वैसा टाइप का एक नोट्स बना सकते हैं, वन पेजर आप पॉइंट वाइज ही, मतलब बाकी तो आप वहाँ पे इंग्लिश मतलब डिस्क्राइब कर ही लेंगे। ESI FM का वैसे ही क्या था, इंग्लिश का मैंने खाली मॉक्स ही दिया था, मॉक्स बेस्ड ही मैंने प्रिपरेशन किया, अदर देन दैट अलग से कुछ ऐसे सिंगल सिंगल प्रेसी ये सब देखा नहीं, प्रेसी के रूल्स देखे थे, ग्रामर बुक उठा के मैंने प्रेसी के रूल्स देखे थे, जो वर्ड लिमिट प्लस माइनस 5 होना चाहिए, जो बेसिक बेसिक रहता है, टाइटल होना चाहिए, वो देख लिया था। और अदर देन दैट मैंने फेज 1 के बाद मॉक्स दिए थे पूरे, एवरीडे एक मॉक दिया था, ओके, लाइन 90 मिनट्स टाइम करके, लाइक ESI का एक दिन, फिर नेक्स्ट डे FM, फिर इंग्लिश एक दिन, तो 20-25 जो भी दिन था ना रोज मैंने मॉक्स दिया था। तो आई थिंक उससे हेल्प हुआ है, टाइपिंग स्पीड भी थोड़ा प्रैक्टिस हो जाता है। मेरा थोड़ा वर्कएक्स का बैकग्राउंड था तो टाइपिंग बस देयर, मतलब मेरे काम में, बट जो स्टार्ट कर रहे हैं तो मे बी उनको थोड़ा पहले से टाइपिंग करना चाहिए, क्योंकि वो 90 मिनट्स में बहुत टाइप करना पड़ता है, आपको 3 पेपर एक साथ लिखना होता है, वो बहुत प्रेशर वाला सिचुएशन हो जाता है उसमें। यस यस, ये बहुत प्रेशर वाली सिचुएशन की अगर हम बात करें तो जो रियल एग्जाम एनवायरमेंट होता है, क्या उसके लिए आपने कोई तरीका फॉलो किया था कि रियल एग्जाम जो है, जब आप एग्जाम, क्योंकि एक दिन में 3 पेपर लिखने हैं, देयर आर लॉट ऑफ डिस्टरबेंसेस फ्रॉम द अदर कैंडिडेट्स, सो उसके लिए क्या कुछ था दिमाग में या कुछ किया, या फिर ऐसे ही चले गए एग्जाम में? नहीं सर, क्या था, जैसे मैं बोला ना, एक एक मॉक दिया था मैंने, तो और लास्ट ईयर फेज 2 में, लास्ट ईयर जब दिया था ना, तब मैं फेज 2 जब दिया था, आई वाज बी अनप्रिपेयर्ड देन, तो मैं डायरेक्ट चला गया था, फिर वहां पे जाके जो 3 पेपर लिखने होते हैं ना, और साइड में 50-100 लोग और लिखते रहते हैं, तो एक मेंटल प्रेशर आ जाते हैं उस टाइम, सब लोग टाइप कर रहे हैं, और तो इसलिए मैंने इस टाइम डिसाइड किया कि बिफोर द एग्जाम मैं एक फुल दिन सिमुलेशन करूंगा। सुबह टाइमिंग 10 बजे 9:30 बजे जो भी होता है, FM का पेपर दिया, फिर ESI का दिया, फिर इंग्लिश का दिया, फुल डे दिया, और एग्जाम वाला एनवायरनमेंट लाने के लिए मैं यूट्यूब से भी, मतलब वीडियोस रहते हैं बहुत, टाइपिंग वाले वीडियोस रहते हैं, तो साउंड एक बैकग्राउंड में चला के मैंने पूरा सिमुलेशन किया फुल डे का, तो आई थिंक वो हेल्पफुल हुआ ताकि एग्जाम वाले दिन में इतना प्रेशर ना फील करो। यस यस, आई थिंक ये बहुत ही इंटरेस्टिंग था, अभी तक हमने जितने भी कैंडिडेट्स के साथ बातचीत करी है, ये टाइपिंग स्पीड की वीडियो चला के किसी ने काम नहीं किया, तो आई थिंक ये बहुत अच्छा हेल्प किया होगा आपको टू रियलाइज दी एक्चुअल एग्जाम कंडीशन। आई थिंक ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये आपसे बहुत सारे एस्पिरेंट्स को सीखने को मिलेगा कि हाँ, अगर हमें रियल एग्जाम में जाना है तो ये हमें पूरा तैयार होकर जाना पड़ेगा। यस यस, इट शोज योर डेडिकेशन एक्चुअली कि हाँ ठीक है। तो जैसे अभी आप शॉर्ट नोट्स की बात कर रहे थे, तो इफ आई मे आस्क कि शॉर्ट नोट्स की इम्पोर्टेंस क्या होती है, आई मीन ठीक है, हम सबके पास PDF अवेलेबल है, सारे स्टूडेंट्स के पास है, आपके पास भी थी, तो शॉर्ट नोट्स जो आपने बनाए थे उसकी क्या इम्पोर्टेंस थी? शॉर्ट नोट्स एक तो आपका उस दिन रिवीजन के लिए बहुत हेल्प होता है, लाइक एग्जाम आपका बैक टू बैक ही रहता है, बीच में आपका एक एग्जाम के बीच में इंग्लिश और ESI के बीच में तो गैप ही नहीं है एक्चुअली, बट FM सुबह होता है तो FM से पहले आप वहाँ एग्जाम सेंटर में पहुंच जाए 1-1.5 घंटा पहले, तो रिवाइज कर लीजिए नोट्स, आपका एक फिर से आ जाते हैं, और सिमिलरली ESI से पहले गैप जो रहता है 2 घंटा लंच ब्रेक रहता है, उस टाइम भी आपको रिवीजन के लिए बहुत हेल्प होता है, नहीं तो आप पूरा बुक या नोट्स PDF खोलते बैठेंगे आपको होगा नहीं उस टाइम, तो बेसिकली उसके लिए बहुत हेल्प हुआ था, और एक स्ट्रक्चर बन जाता है जो बेसिकली मैंने बोला वन पेजर, वो एक आंसर ही हो गया, इंट्रो हो गया, प्रोस कॉन्स हो गया, और जो भी डिटेल्स हो गया, अब स्ट्रक्चर एक बन गया आपका, वही आपको वहां रेप्लिकेट करना है एग्जाम में, आपको सोचना नहीं और क्या स्टार्ट करो क्या लिखो। Yes, yes. So while making notes, you were actually framing the answers. जी. मतलब आपको पता नहीं था, but in actual you were framing the answers and you just replicated that during the examination. That's very interesting. So let's come to the interview part now with Jyoti. What was the strategy that you followed for the interview and what was the actual interview experience, if you want to share? इंटरव्यू में जैसे 3 parts में divide कर दिया था मैंने, एक तो हो गया मेरा बायोडेटा, एक बायोडेटा फॉर्म आता है 5 पेजर जो इंटरव्यू से पहले आपको फिलअप करना होता है, उसमें आपने वो भी आप केयरफुली फिलअप करना चाहिए, क्योंकि आप उसमें जो लिख रहे हैं दैट इज अ फॉडर फॉर द इंटरव्यू, वहां पे कुछ पकड़ लिया है, कुछ देख लिया, यू हैव टू नो अबाउट दैट, तो बायोडेटा एक हो गया, सेकेंड हो गया RBI रिलेटेड, और थर्ड हो गया आपका करंट अफेयर्स जो भी था। बायोडेटा में जैसे बोला 5 पेजर है, उसमें आपका मेनली वर्क एक्स रहता है, अगर आपका है बैकग्राउंड रहता है क्लास 10-12 इंजीनियरिंग पोस्ट ग्रेजुएशन जो भी है,
और हॉबीज रिलेटेड एक लाइन रहता है, बहुत लोग लिखते हैं, मैं ऐसे कुछ लिखा नहीं था, तो हॉबीज लिखा है तो हॉबीज के ऊपर भी पूछ लेते हैं। आप रैंडमली कुछ नहीं लिख सकते, आप लिख दिए क्रिकेट तो क्रिकेट का कुछ भी पूछ सकते हैं वो लोग, यू हैव टू बी हिस्ट्री भी पूछ सकते हैं कुछ भी। हम लोग तो नॉर्मली क्रिकेट देखते हैं बट वी डोंट, उसका बैकग्राउंड क्या है, हिस्ट्री क्या है, इतना पता नहीं होता है। तो वो बेसिस पे आपका फिर जजमेंट हो जाता है कि आप ऐसे ही लिख दिया। लाइक हॉबी शुड बी समथिंग व्हिच यू गिव टाइम एंड एनर्जी टू। यस, ऐसा नहीं कुछ देख लिया तो। देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन हॉबी एंड टाइम पास। टाइम पास, हां वैसे बोल सकते हैं आप। हां, तो सिमिलरली बाय डेटा में भी, अब मैं वर्कएक्स में, वर्कएक्स में मतलब जो जो कीवर्ड्स मैंने दिया है उसी के ऊपर मैं इंटरव्यू में क्वेश्चन आया, तो कीवर्ड जो लिख रहे हैं आप सही से लिखना, मतलब आपको उसके ऊपर पता है कि नहीं पूरा डेडिकेटेडली। यस, वो ध्यान से थोड़ा लिखना है। सेकंड हो गया आरबीआई रिलेटेड। आरबीआई रिलेटेड मैंने क्या किया था, फर्स्ट टू मैंने फिर से सिलेबस का जो जो टॉपिक से देख लिया था, बेसिकली फाइनेंस रिलेटेड ही था। आरआरबी क्या है, स्मॉल फाइनेंस बैंक क्या है, आरबीआई का मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी में कितने लोग है, वो सब आरबीआई रिलेटेड चीज देख लिया था। और उस टाइम आपका एनुअल रिपोर्ट आ गया था अप्रैल में, वो थोड़ा गो थ्रू किया था, बैलेंस शीट गो थ्रू किया था, उसमें एक चैप्टर है बैलेंस शीट का, और बाकी चैप्टर्स थोड़ा इंट्रो समरी पढ़ लिया था, इतना गो थ्रू नहीं किया था। फिर था एफएसआर रिपोर्ट, था एफएसआर रिपोर्ट का भी आप गो थ्रू कर सकते हैं अगर टाइम है तो, पर मैंने क्या किया था, वो जब रिपोर्ट निकलता है एक वन पेज समरी आता है उस वेबसाइट में, तो वो देख लिया था फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट का। और हाँ, स्पीचेस आरबीआई का जो स्पीचेस है, लेटेस्ट जो भी स्पीचेस है वेबसाइट में मिल जाएगा आपको, तो स्पीचेस थोड़ा फॉलो कीजिए ताकि पता चले आगे में क्या चल रहा है। yes. गवर्नर क्या बात कर रहा है, उसी के ऊपर फिर डायरेक्शन रहता है आरबीआई का कि इस आइडियोलॉजी में जाना है। अभी से फाइनेंशियल इंक्लूजन का ये सब चल रहा था, आपका डिजिटल बैंकिंग चल रहा है और नया फिनटेक डिपार्टमेंट खुला, तो ये सब का ज्यादा चल रहा है, आपका डिजिटल करेंसी ये सब, तो वो सब थोड़ा अप टू डेट रहने से ठीक है। और सिमिलरली आपको न्यूज़पेपर भी पढ़ना है। हाँ, न्यूज़पेपर रोज एटलीस्ट फेज टू के बाद वो 60 डेज या 50 डेज जो भी मिलता है आपको, वो उस टाइम एटलीस्ट न्यूज़पेपर देख लीजिए, क्योंकि वही करंट अफेयर्स भी उससे कवर हो जाते हैं, जो थर्ड पार्ट मैंने बोला करंट अफेयर्स। न्यूज़पेपर, बिजनेस न्यूज़पेपर फॉलो करेंगे तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि मोस्टली उसमें वो फाइनेंस वर्ल्ड फाइनेंस रिलेटेड रहता है। पर इसमें आपको वो सब नहीं लिखना है कि डील्स स्टार्टअप्स का क्या हो रहा है, डील्स टैक्स या कॉर्पोरेट इसका शेयर प्राइस बढ़ गया, वो सब नहीं लिखना है। थोड़ा आपको पॉलिसी रिलेटेड जो आरबीआई का निकल रहा है, जैसे यू मेंशन्ड कि दैट यू हैवंट मेंशन्ड एनी हॉबी, है ना, तो कई लोगों के दिमाग में ये एक मिथ रहता है कि हॉबी लिखना जरूरी है। जी जी जी, ठीक है, तो यू कैन बी अ प्राइम एग्जांपल ऑफ दैट कि हॉबी लिखना जरूरी नहीं है, बिकॉज़ इफ यू आर राइटिंग एनी हॉबी देन ऑफ कोर्स यू शुड नो अबाउट दैट, राइट। तो मैं अपने व्यूअर्स को ये बोलना चाहूंगा कि हॉबी लिखना जरूरी नहीं है, ठीक है। हम निपज्योति से सीख सकते हैं ये चीज कि हॉबी अगर नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, जबरदस्ती हॉबी लिख के आओगे उसके बारे में कुछ पता नहीं होगा सो फिर फंस जाओगे, राइट। सो नाउ Let's discuss Nibjyoti about the actual interview. कैसा था आपका इंटरव्यू, बताओ थोड़ा सा, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए, किस टाइप का आपका पैनल था, थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। इस बार तो इंटरव्यू एक्चुअली फेस टू फेस ही हुआ था, लास्ट टाइम आई थिंक वीडियो के थ्रू था, और इस बार फोर मेट्रोज में हुआ था, दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई में हुआ था। तो मेरा कोलकाता था ईस्ट जोन में, तो अगस्त को था, अगस्त एंड में था मेरा इंटरव्यू। इंटरव्यू आरबी ऑफिस में हुआ था, पांच पैनलिस्ट थे मेरे, आई थिंक रोज 20-20 स्टूडेंट्स को बुलाते, तो मेरा अराउंड 10th या 11th नंबर पे था, तो मिड में ही था, बिफोर लंच, जस्ट बिफोर लंच। तो पांच पैनलिस्ट थे, बीच में आपका चेयरमैन बैठते हैं और साइड में दो दो लोग बैठे थे, दो लेडीज थी मेरे पैनल में और दो जेंट्स थे। चेयरमैन सर तो अमिताभ राजन सर है, जो आरबीआई सर्विसेज बोर्ड के चेयरमैन है, और बाकी आरबीआई रिलेटेड रहते हैं लोग, या रीजन वाइज आपका अलग अलग रहता है, कुछ बैंक्स के हेड्स भी आ जाते हैं, ऐसा नहीं सब आरबीआई रिलेटेड रहते हैं। बाकी चार लोगों का मुझे एग्जैक्टली प्रोफाइल पता नहीं, बट पैनल वाज वेरी कोर्डियल, चेयरमैन सर वाज आल्सो कोर्डियल, कुछ मतलब ग्रिलिंग ऐसा कुछ हुआ नहीं था, सबने बारी बारी से क्वेश्चन पूछा मुझे, फर्स्ट तो चेयरमैन सर ही पूछे, चेयरमैन सर थोड़ा इंट्रो टाइप लिए मेरे, फिर थोड़ा आरबीआई में क्या अच्छा लगता है,
तो मैंने मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी के बारे में बोला कि दिस इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट थिंग एंड ऑल, तो वैसा ही चला था। फिर एक एक करके बाकी पैनलिस्ट पूछे, एक फर्स्ट लेडीज पैनलिस्ट ही पूछी, वो तो पूरा मुझे बेस्ड ऑन फाइनेंशियल इंक्लूजन, डिजिटल बैंकिंग इसके बारे में पूछा। फैक्चुअल क्वेश्चंस भी थे, कुछ ओपिनियन बेस्ड भी थे। जैसे एक ओपिनियन पूछा था, आपको क्या लगता है करेंसी कब तक चलेगा, जो करेंसी आज तो डिजिटल सब डिजिटल हो गया, डू यू हैव एन ओपिनियन कि करेंसी कभी बंद हो जाएगा, तो ऐसा ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चंस भी पूछे थे। फिर और एक लेडी थी, तो वो तो मुझे पूरा आरआरबी के ऊपर ही पूछा, रीजनल रूरल बैंक, तो आरआरबी का शेयर होल्डिंग कैसा है, उस क्यों जरूरत है, और थोड़ा करंट अफेयर्स भी आ गया था कि आजकल क्यों नहीं चल रहे हैं एंड ऑल दोस स्टफ उसके ऊपर। फिर एक सर थे, ही वाज आस्किंग मी अबाउट माय बैकग्राउंड, वेदांता। वेदांता ये मेरा पर्सनल बेस्ड हो गया थोड़ा, वेदांता का 2-3 साल पहले थोड़ा स्टॉक मार्केट का कुछ एक न्यूज आया था उसके बारे में पूछा। फिर ये कॉमन क्वेश्चन है, बैंक्स एंड एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बैलेंस शीट में क्या डिफरेंस रहता है, ये भी पूछा था मुझे। तो उन्होंने उनका थोड़ा वेदांता इसके ऊपर ही था, फाइनेंस के ऊपर ही था क्वेश्चंस। फिर और एक सर थे, फाइनली मुझे पूछे एक ही क्वेश्चन पूछा कि सेंट्रल बैंक क्यों जरूरी है, उनका एक ही क्वेश्चन था, फाइनल क्वेश्चन था। फिर चेयरमैन बोला कि यू कैन गो एंड ऑल, तो मोस्टली क्वेश्चंस के आंसर दे दिए थे, बट ऐसा नहीं कि सबका दे दिया था, मतलब आई थिंक अराउंड 20-25 क्वेश्चंस ही पूछे होंगे, तो आई थिंक अराउंड 80% answers तो दे दिया था, 4-5 question का मैं नहीं भूल पाया। तो जिनका answer आपने नहीं दिया था, उसके लिए आपने क्या बोला? I mean, क्या nervousness हुई उसके बाद, कैसा रहा? जैसे मान लो कि आपने कोई answer नहीं आ रहा था, तो how did you tackle that? Preparation के time में मैं तो सोच रहा था कि मतलब अगर बोल नहीं पाया तो बहुत वो हो जाएगा। फिर मैं सोचा कि this interview is not about your knowledge, it's mostly about personality, how you handle. Yes. वही। तो जब मुझे कुछ पता नहीं था तो मैं प्रिपेयर कर लिया था कि मैं बोलूंगा कि ऐसे नहीं बोला था कि आई डोंट नो डायरेक्टली, थोड़ा सटल वे में बोला कि सर आई एम नॉट अवेयर ऑफ दिस, या सर आई एम येट टू बी अपडेटेड अबाउट दिस, सर आई लुक इनटू इट, आई एम नॉट करेंटली एबल टू रिमेम्बर इट, वैसा कुछ अलग अलग टाइप से आप बोल सकते हैं। डायरेक्टली आई डोंट नो बोलने से भी थोड़ा मुझे लगा बेसिकली नो कहने का भी एक पॉजिटिव तरीका होता है। हां सर, राइट। हां ठीक है ज्योति, तो अगर हम वो जो आपका इंटरव्यू से पहले साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है जी, अगर आपको उसके बारे में थोड़ा सा याद हो, बिकॉज कई लोग हमसे पूछते हैं, तो क्योंकि अभी आप रियल एनवायरनमेंट से निकल के आए हो, तो क्या होता है साइकोमेट्रिक टेस्ट, तो थोड़ा सा उसके बारे में ब्रीफ बताओ। ओके, तो साइकोमेट्रिक टेस्ट इंटरव्यू से पहले आया था, एक लिंक आया था, उसमें थोड़ा लिखा हुआ था कि इज बेस्ड ऑन ओशिन, जो आप मैनेजमेंट के टाइम सिलेबस में भी है, ओशिन फ्रेमवर्क फॉर पर्सनैलिटी, पांच वो रहता है आपका अलग अलग टाइप का, ओपननेस कितना है, एक्सट्रोवर्टनेस कितना है, कॉन्साइंटेस कितना है, तो उसके बेस पे क्वेश्चंस अराउंड 100-110 क्वेश्चंस थे उसके अराउंड। वो सिचुएशन बेस्ड ही है, बट ऐसा कुछ ज्यादा डिटेल सिचुएशन नहीं है, इट वाज मोस्टली वन लाइनर्स कि आप डू हैव कंट्रोल ओवर योर इमोशंस, whether your mood changes frequently or not, वैसे type single single questions थे, उसपे आपका assess हो जाता है आप कौन से type of personality में आते हैं, and I think interview के time में ये उनके पास रहता है, कैसे use करते हैं मुझे पता नहीं, क्योंकि ऐसे कुछ personality based direct पूछे नहीं, but उनके पास में रहता है, I guess. Yes. So I think इतना ज़्यादा वो difficult नहीं होता portion, बस आपको actually आपकी personality को check करने के लिए वो psychometric test होता है, जिससे जिसमें कई एक वन लाइनर्स चीजें होती है जिसमें आपको आंसर करना होता है। ठीक है ज्योति, सो मेरे पास तो इतने ही सवाल है, अब आखिरी में इफ यू वांट टू गिव एनी सजेशंस टू द करंट एस्पिरेंट्स, एनी मैसेज, एनी थिंग, देन यू आर मोस्ट वेलकम। थैंक यू सर। सो मेरा बैकग्राउंड देख के, जैसे मैंने जॉब छोड़ा है या जैसे भी मैं फॉलो किया हूँ अपना ये जर्नी, आई डोंट थिंक सबको जॉब छोड़ना है एंड ऑल, इट्स ऑल डिपेंड्स ऑन योर सिचुएशन, तुम्हारा कैसा बैकग्राउंड है, क्या है, तो कैलकुलेटेड सोच समझ के मतलब ये डिसीजन लेना है कि आप कैसे आगे बढ़ेंगे। और एक चीज है कि सिलेबस ऐसा नहीं कि बहुत फास्ट है, सिलेबस आप कवर कर सकते डेडिकेटेडली पढ़े तो 3-4 महीना, जॉब कर रहे या कुछ अलग कुछ कर रहे आप तो आई थिंक 6-7 मंथ्स में आप, वीकेंड्स भी दे, रोज 1-2 घंटा भी दे, आई थिंक यू कैन कंप्लीट द सिलेबस एंड क्लियर दिस एग्जाम। ओके ज्योति, सो इट वॉज नाइस टॉकिंग टू यू, आई होप आपसे स्टूडेंट्स को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो दैट वॉज निज्योति फॉर अस गाइज, आई होप यू गाइज हैव लर्न समथिंग फ्रॉम इट, एंड यस, जैसा कि निज्योति ने लास्ट में आपको मैसेज दिया है, प्लीज डोंट लीव योर जॉब,
कैलकुलेटेड रिस्क होना चाहिए, अंधा रिस्क मत लो. ऑलराइट, एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट सेशन. आई होप यू गाइस हैव एंजॉयड दिस कॉन्वर्सेशन, एंड अगर आपको अच्छा लग रहा है तो यू कैन प्रेस द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब बटन, एंड कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो, यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन. थैंक यू सो मच, गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस.